नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हेलो उपचार यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। दोस्तों आज देखिए हम एक अलग ही रेसिपी बना रहे हैं क्योंकि मौसम चेंज हो गया है, सर्दी आ चुकी है और सर्दी में सर्दी खांसी जुखाम बुखार, गले में खरांश खिंच या गले में दर्द रहना एक आम बात है। और उसी को मद्देनज़र रखते हुए आज हम एक ऐसी रेसिपी बना रहे हैं, एक ऐसा फार्मूला तैयार कर रहे हैं जो आपकी बिना किसी मेडिसिन, बिना किसी दवाई, बिना किसी इंजेक्शन के लिए, बिना किसी डॉक्टर के पास जाए आप अपनी इन बीमारियों को लेकर परेशान रहते हैं तो इन बीमारियों को ये फार्मूला बिल्कुल जड़ से ठीक कर देगा। खांसी कितनी भी पुरानी हो, काली खांसी हो गई हो, कुकुर खांसी हो गई हो, बोलते हैं ना कुत्ते वाली खांसी हो गई, वो कितनी ही पुरानी हो, लेकिन इस फार्मूले के यूज़ से आप उस खांसी को बिल्कुल जड़ से ख़त्म कर दोगे। और उसके साथ साथ अगर आपको पेट की समस्या रहती है, पेट की सभी प्रकार की समस्या, पेट में गैस बनती हो, अफारा आता हो, एसिडिटी रहती हो, हाइपर एसिडिटी रहती हो, अल्सर रहता हो, पेप्टिक अल्सर रहता हो, भूख कम लगती हो, कुछ भी खाए तो खट्टी मीठी डकार आती हो, खाया पिया कलेजे में रखा रहता हो, गले में दर्द रहता है, इन सभी को ठीक कर देगा आज हम जो फार्मूला तैयार कर रहे हैं उसी को। देखिए हमने चूल्हे पर एक कढ़ाई चढ़ाई हुई है, कढ़ाई के अंदर हमने बालू रेत को डाल दिया है और बालू रेत को इतना गर्म कर दिया है कि बालू उबलने लगे, बिल्कुल लाल हो चुकी है बालू। अब हम इसमें करने क्या वाले हैं, अभी देखिए हमारे पास ये देखिए, इसे आप जानते ही होंगे, ये है अमरूद। अमरूद आपने खाए होंगे, बहुत ही स्वादिष्ट होते हैं, मीठे होते हैं और स्वास्थ्य के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट करते हैं और उसमें विटामिन सी का एक मुख्य स्रोत है। विटामिन सी इसके अंदर भरपूर मात्रा में होते हैं। अब हम इसको करते क्या है, इसके पत्ते तोड़ देते हैं। पत्ता हमने तोड़ दिया है और हमने पूरा पका हुआ अमरूद नहीं लिया है, हल्का कच्चा अमरूद हमने लिया है। और हम करेंगे क्या, अमरूद को इस बालू रेत के अंदर पकाने वाले हैं। पहले हमने एक वीडियो बनाई थी, आग के ऊपर हमने भूनते थे अमरूद को, लेकिन आज हम इस अमरूद को बालू रेत के अंदर भूनने वाले हैं। और वो वीडियो हमने जो डाला था बहुत ही ज़बरदस्त फ़ायदे थे और बहुत सारे लोगों ने उनको कमेंट भी किए, शेयर भी की, लाइक भी किए और इस्तेमाल भी की उस वीडियो को देख करके, उस फार्मूले को, और बहुत लोगों ने उसका लाभ भी उठाया। तो आज हम इस फार्मूले को एक अलग तरीके से बना रहे हैं, बालू रेत को अंदर इस अमरूद को उबालने वाले। तो अमरूद हमने इसके अंदर डाल दिया है, एक साथ हम करीब 2 से 3 अमरूद इसमें डाल देंगे और इसको रेत के अंदर दबा देते हैं। अभी देखिए अमरूद उबल रहे हैं, बालू भी साथ साथ उबल रही है। हम इसको पकाते रहेंगे करीब 10 से 15 मिनट तो आसानी से इसको लग जाएगा, लेकिन बालू को उबालने में हमें करीब आधा घंटा लग गया है। बालू को इतना गर्म कर लिया हमने। ये देखिए किस तरीके से अमरूद और बालू उबल रहे हैं। अभी देखना 2 मिनट के बाद ही अमरूदों का कलर भी चेंज हो गया है, सफ़ेद कलर के होने लगे हैं। ग्रीन कलर के थे, सफ़ेद के होने लगे हैं। हम इसको बीच बीच में पलटते रहेंगे ताकि एक तरफ ज़्यादा आंच ना लगे, बालू में प्रॉपर चारों तरफ से पकते रहें। और देखिए कितने ख़तरनाक तरीके से बालू उबल रही है। अभी साथियों देखिए अमरूद करीब 15 मिनट बाद अच्छे से हमारे भुन चुके हैं। बिल्कुल जलाना भी नहीं है, मीडियम इसको पकाना है ताकि ये अच्छे से काम कर सके। सर्दी खांसी जुखाम बुखार, गला दर्द, गले में खरांश हो गई हो, गले में दर्द रहता हो, पेट में गैस अफारा एसिडिटी रहती हो, उसके लिए बेहतरीन फार्मूला। देखिए तीनों अमरूदों का कलर चेंज हो गया है और ये बच गई है बालू। इसमें आप आलू भी डाल सकते हैं, शकरकंदी भी डाल सकते हो और बाकी पकवान भी इसमें बना सकते हो। आप इसमें आलू भूनने सकते हो, हम इसमें आलू भूनने वाले हैं। तो चलिए पहले हम इस अमरूद को सेवन कर लेते हैं गरम गरम। जिनको भी खांसी सर्दी लगती हो, गले में खरांश हो, गले में दर्द रहता हो, गले में सूजन आ गई हो, आवाज़ को मधुर करने के लिए भी ये अमरूद बहुत ही फ़ायदेमंद है। चलिए पहले इसको गरम गरम काट लेते हैं, फिर इसमें
आगे आपको दिखाते हैं क्या क्या इसमें मिलाना है। पहले इसको देखिए, इसमें रेत है हल्का सा, इनको साफ़ कर लेते हैं ताकि बालू वगैरह इसके अंदर मिट्टी वगैरह ना रहे। इसको साफ़ कर लेंगे। और खुशबू देखिए बहुत ही ज़बरदस्त इसके अंदर से आ रही है। और देखिए बिल्कुल शानदार बना है एकदम से बन करके, अभी गर्म है। अभी अमरूद को चाकू की सहायता से अलग अलग पीस बना लेंगे। वाओ, बस जिसको भी खाना है वो गरम गरम खाए, तभी फ़ायदा करेगा। ये हल्का देखिए गरम है। ये देखिए जिसको भी खांसी है, जुकाम है, बुखार है, गले में दर्द है, गले में सूजन आ गई है, गले में खिंच की तकलीफ़ रहती हो, तो आप इसका सेवन कर सकते हो। या फिर इसके साथ साथ किसी को पेट में कब्ज रहती हो, गैस रहती हो, अफारा रहता हो, एसिडिटी बनी रहती हो, सुबह उठते ही पेट में दर्द हो जाता हो, तो आप अमरूद का इस प्रकार से भून करके सेवन कर सकते हैं। और आपको इसके साथ करना है, ये देखिए सेंधा नमक है, सेंधा नमक का इस पे ऊपर बुरका करके इस्तेमाल करना है। सेंधा नमक का इसके ऊपर बुरका देंगे और बुरकाने के बाद फिर आप इसका सेवन कर सकते हो। जितना भी आप आवश्यकता अनुसार नमक इसमें ले सकते हैं। स्वाद है, स्वाद बढ़ाया तो स्वाद ही होगा। अभी टेस्ट करवा रहे हैं, देखिए खाकर बताएंगे ताऊ जी कैसी है। ताऊ जी को गले में थोड़ी सी खिंच रहती है, खांसी रहती है। इस पर हल्का नमक लगाया हुआ है, हल्का गरम गरम ही आपको खाना है। कैसा टेस्ट? ज़बरदस्त। और ले लो, और लो, 2 पीस तो खाने आपको, ये वाला ले लो। आ गया। और सर्दी में सभी को खा लेना चाहिए क्योंकि इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, बहुत ही फ़ायदा करेगा। हल्की सी खांसी बच्चे भी ले सकते हैं, बड़े भी ले सकते हैं, बुज़ुर्ग भी ले सकते हैं, कोई इसका साइड इफ़ेक्ट नहीं है। पुरानी से पुरानी खांसी, कितनी पुरानी खांसी हो, काली खांसी हो, गले में किसी प्रकार की कोई भी दिक्कत हो, आवाज़ मधुर करनी हो, पेट की कोई तकलीफ हो, तो आप इस प्रकार इस फार्मूले को बनाकर ले सकते हो। बहुत ही कारगर है और फ़ायदेमंद है। आप भी इसका इस्तेमाल कीजिए और अपनी तकलीफ़ों को बिना दवाई मेडिसिन ठीक कीजिए। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।